Hey, what's up everybody, welcome back to my channel. Hope you guys are absolutely fine. Guys, कल राइड किया था से दुधपातिल टू बोरकोला, आज राइड करेंगे दुधपातिल टू सिलचर। गाइस, कल तो पुलिस नहीं मिला था, लेकिन एक मिला था, आप लोगों को नहीं दिखाया। अगर आज जा रहा हूँ सिलचर में, आज तो श्योर पुलिस वगैरह मिलने वाला है। अगर मिलता है तो वीडियो में जरूर आएगा। तो गाइस शुरू करते हैं आज का राइड, चलिए। Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. गाइस, सामने आप लोगों को दिखाई दे रहा है रेलवे ट्रैक। ये जो रेलवे ट्रैक है, एक लेता रेलवे ट्रैक है जो मणिपुर को असम सिलचर के साथ कनेक्ट करता है। Protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show anything. तो गाइस, मेरा हाथ में चलाते चलाते पेन हो चुका है, तो मैंने अभी उसको बाइक दे दिया। ये चलाएगा अभी बाइक। चल भाई, चलते भाई। चल, हेलमेट दे दे मेरे पास, बाद में लगा दूंगा। So we are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. मेरा लेफ्ट में है इंडियन ऑयल का कंपनी खुल रहा है। इधर हम लोग इधर लेफ्ट साइड में बहुत बड़ा है, कतार का सबसे बड़ा इंडियन ऑयल का कंपनी है। अभी नया कंस्ट्रक्शन चल रहा है, काम शुरू हो जाएगा और 2-3 सालों में स्टार्ट। मेरे सामने हाईवे है, हाईवे में अभी चला जाएंगे। हाईवे में उठ के पूरा जाके सामने जाके तेलगुसा की तरफ घूमेंगे। अच्छा गाइस, एक बात कमेंट करो, तेल घुसाना या डालना बोलता है? डालना तो बंगाली में होगा ना, बोला ना बंगाली कम्युनिटी का है, लैंग्वेज में प्रॉब्लम बहुत होता है, बात नहीं करते ना रेगुलरिटी हिंदी में। दैट्स व्हाई। अभी पुलिस मिलेगा क्या? मुझे डर लग रहा है रोड पे कैसे जाएगा। उनको पूछना जा सकता हूँ। पहुंच गया अभी हम लोग हाईवे में पहुंच गए गाइस। अभी खाली वही डर है, खाली सामने पुलिस ना मिल जाए। ज्यादा सियासी रहता है, सामने पुलिस मिले से बहुत हालत खराब कर देगा। शायद पीछे पुलिस का जीप आ रहा है ना, पुलिस का जीप सामने से गया है। अभी इतना खतरनाक फील आया था। अभी बाइक ही देगा नहीं, जान हाथ पे लेकर जा रहे हैं, देखते हैं क्या होता है। डर के आगे जीते ना भाई। Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from आइजोल सिलचर। ये गाइस देखिए, हम लोग का वो लंदन क्लॉक, इसको हम लोग लंदन क्लॉक बोलते हैं। All around the globe, trying to protect
your soul. तो गाइस अभी पूरा सिलचर के रोड पे चले गए हैं। अभी डर बहुत लग रहा है गाइस। अभी सर कोई बोल रहा है कि पुलिस राउंड मार के जा रहा है, राउंड मार के जा रहा है। अगर सामने हम लोग का सामने पुलिस स्टेशन है, अगर हम लोग को पकड़ता है तो हम लोग को वाट लगा देगा। इधर से हम लोग को देख के जा रहा था। घूम जाते ताकि बहुत क्या करेगा भाई। सामने आई थिंक पकड़ रहे थे आई थिंक। गाइस सभी तो हम लोगों ने तेल नहीं लिया, पुलिस के डर के मारे तेल भी नहीं मिला हम लोगों को। तो हम लोग वापस घूम के आ चुके हैं। अभी देखते क्या करते। अगर वीडियो बना बताओ तो तब तो ठीक है, वरना ब्लॉग को यहाँ पे एंड कर दूंगा। पुलिस जा रहा है। हम लोग यहाँ पे बहुत टाइम खड़ा होके हम लोगों ने बहुत फोटोग्राफी किया है। तो अगर ना चाहते हो फोटोज देखना चाहते हो तो नीचे इंस्टाग्राम लिंक कर रहा है, जाके फॉलो कीजिए। ब्लॉग में बना रहिए। Town to town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. तो गाइस जितना भी मैंने ब्लॉग बनाया, अगर सब आप लोगों को अच्छा लगता है तो एक वीडियो को एक लाइक कीजिए। अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू वॉचिंग फॉर दिस वीडियो।